सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वन प्लस के डिवाइस में ब्लूटूथ एयरबड्स अगर आप कनेक्ट करते हैं अपने वन प्लस के डिवाइस में, बट आपको उनमें नो साउंड की प्रॉब्लम आती है, तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ठीक है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लेना है। तो जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप अपने वन प्लस के डिवाइस को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करके देखिए, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। या फिर अगर ये तरीका काम न करे तो सेकंड आपको जाना होगा सेटिंग्स पे। सेटिंग्स में जाने के बाद जो है आपको स्क्रॉल डाउन करके एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करना होगा। अगेन आपको स्क्रॉल डाउन करके बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करना है। रीसेट फ़ोन पे क्लिक करें और सिंपल आप अपने वन प्लस डिवाइस की जो नेटवर्क सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करें। ठीक है, जैसे ही आप लोग नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट करेंगे, जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको प्रॉब्लम्स आ रही थी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपकी प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। ठीक है, इसमें आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आपको निश्चिंत रहना है। सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।